अगर आप भी टाइपिंग सीखने के लिए एक परफेक्ट कीबोर्ड का सिलेक्शन करना चाह रहे हैं, कीबोर्ड को परचेस करना चाह रहे हैं, तो आज मैं आपको बताने वाला हूं कि वो कौन से सबसे बेस्ट कीबोर्ड है जो खास टाइपिंग के लिए ही आते हैं। तो पहले नंबर का जो कीबोर्ड है वो है Zebronics ब्रांड का, जिसका मॉडल है Zeb K20। इस कीबोर्ड का प्राइस 250 रुपया। इसे आप ऑनलाइन ऑफलाइन इजीली परचेस कर सकते हैं। इसके बाद जो अगला कीबोर्ड है जो सबसे ज्यादा टाइपिंग में इस्तेमाल किए जाते हैं वो है ProDot कंपनी का। ये भी USB इंटरफेस के साथ देखने को मिलता है, जिसे आप अपने मोबाइल पे, कंप्यूटर पे, टैबलेट पे, कहीं पे भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये कीबोर्ड खास टाइपिंग के लिए परफेक्ट होने वाला है। बजट के हिसाब से ये भी आपको 250 से 300 के रेंज में आपको इजीली अवेलेबल हो जाएगा। इसके बाद जो सबसे बेस्ट कीबोर्ड है वो है Logitech ब्रांड का K120। ये भी बहुत पॉपुलर कीबोर्ड है, रफ एंड टफ है, Logitech ब्रांडेड कंपनी की है। हैवी ड्यूटी काम है, बिलिंग वगैरह के लिए इस्तेमाल करना है, कंप्यूटर इंस्टीट्यूट के लिए यूज करना है या खास टाइपिंग के लिए इस्तेमाल करना, तो ये सबसे रफ एंड टफ कीबोर्ड है। ये कीबोर्ड टाइपिंग के लिए सबसे परफेक्ट होने वाला है। अगर आपका बजट अलाउ करता है, ये 500 से 600 के बीच ये कीबोर्ड आपको ऑनलाइन या ऑफलाइन इजीली मिल जाएगा।